I've been fucking hoes and popping pillies, man, I feel just like a rock star. हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। मेरा नाम है अर्जुन त्रिपाठी और आप देख रहे हैं वी मेक पीपल क्रेजी। तो गाइस, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपके जो फ़ोन में बहुत कम आवाज़ आती है, जो साउंड का प्रॉब्लम होता है आपके फ़ोन में, उसको कैसे फिक्स करें। तो गाइस, वीडियो स्टार्ट करने से पहले थैंक यू ऑल गाइस फॉर हेल्प मी टू रीच माय फर्स्ट 50 सब्सक्राइबर। गाइस, सही में आप लोग ने जितना मतलब सपोर्ट किया है कि मैंने अपने फर्स्ट 50 सब्सक्राइबर को कंप्लीट कर लिया है, तो ये मेरा एक छोटा अचीवमेंट है जो कि पूरा हो चुका है। तो गाइस, ऐसा ही सपोर्ट करते रहें। और हाँ गाइस, मेरी वीडियो को शेयर करें कि हम अभी तो 85 सब्सक्राइबर कंप्लीट किए हैं और हमें बहुत मतलब अभी तो हम स्टार्ट ही हुए हैं, अभी हम लोग को बहुत आगे जाना है। तो गाइस, ये वीडियो बहुत अच्छी होने वाली है। बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक के बारे में मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा, तो एंड तक वीडियो को देखते रहें। वीडियो को अगर आपने थोड़ा सा भी स्किप कर दिया तो कोई गारंटी नहीं है, तो शायद आपका मतलब जैसे कि आपके फ़ोन में वॉल्यूम जो बूस्ट होगी, जो इंक्रीज़ होगी, वो नहीं भी हो सकती अगर आप थोड़ा भी स्किप करें। तो एंड तक मेरे साथ बने रहें। तो गाइस, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। और जी हाँ दोस्तों, ये मैं हर वीडियो में बोलता हूँ और इस वीडियो में भी बोलूँगा, कोई भी सजेशन के लिए, कोई भी डिमांड के लिए, किसी भी चीज़ के लिए, मेरे बारे में जानने के लिए आप एक कमेंट कर दीजिए। मैं सबके कमेंट का एक रिप्लाई करता हूँ। तो गाइस, चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस देखिए, जैसे कि फ़ोन में जो वॉल्यूम का इशू होता है, जनरली ये जितने भी चाइनीज़ प्रोडक्ट के मोबाइल हैं, ये जनरली देखा गया है कि उन्हीं के फ़ोन में होता है। अब में भी कुछ एक्सेप्शन रहे हो कि दूसरे ब्रांडिंग के फ़ोन में भी हो सकता है, लेकिन अगर आप सर्च करेंगे, यूट्यूब पे भी सर्च करेंगे, गूगल पे भी सर्च करेंगे, तो आपको मतलब चाइनीज़ और शाओमी कंपनी के ही फ़ोन में होता है। मैं सबके फ़ोन की बात नहीं कर रहा हूँ, ये कुछ लोगों के फ़ोन हैं या बहुत रेयर फ़ोन होते हैं जिनमें ये होता है, पर अधिकतर लोगों के फ़ोन में देखा गया है। तो गाइस देखिए, इसका कोई भी टेक्निकली मतलब इलाज नहीं है। ये अगर आप जैसे शोरूम में जाके अपने फ़ोन को चेक करवाएंगे कि मेरे फ़ोन में साउंड का प्रॉब्लम है, तो वो आपके फ़ोन का जो वॉल्यूम साउंड बैक होता है उसको रिमूव करके नया साउंड बैक लगा देंगे, जिसका हैवी कॉस्ट आता है अप टू 2000 तक तो आएगा ही आपके साउंड बैक का कॉस्ट। तो उसमें पूरा आपका साउंड जैक हो गया और आपका जो फ़ोन का चार्जिंग जैक हो गया, वो पूरा सेट चेंज होता है, क्योंकि वो दोनों सेट एक साथ जुड़ा रहता है, तो वो पूरा सेट चेंज होता है। तो नॉर्मल लोग या फिर बहुत लोग इसको अफोर्ड नहीं करते हैं और नहीं करना भी चाहिए, क्योंकि अगर आपका फ़ोन 5 से 6 साल पुराना हो गया है तो आप एक ऐसी ट्रिक सोचेंगे या ढूंढेंगे जिससे कि आपके जो फ़ोन में जो भी इशू आया है वो इशू आपका फिक्स हो जाए। तो पहली चीज़ तो ये हो गई। और दूसरी चीज़, सिंपल चीज़, अगर आप कभी किसी भी मतलब मोबाइल की स्टोर या फिर शॉप पे जाके आप अगर इसका इशू दिखवाते हैं, तो लोग आपके जो साउंड जैक होता है उसको मतलब थोड़ा क्लीन करते थे। ये काम आप घर पे भी कर सकते हैं, बट इससे आपका केवल कुछ दिनों के लिए और कुछ समय के लिए आपका जो साउंड है, मतलब फ़ोन का जो वॉल्यूम है, वो हल्का सा इंक्रीज़ हो जाता है। लेकिन गाइस, मैं आज आपको एक ऐसी ट्रिक बताने जा रहा हूँ, एक ऐसा एप्लीकेशन के बारे में बताने जा रहा हूँ जो एप्लीकेशन 100% प्रूव्ड है, और उसका मैं आपको लाइव प्रूफ भी दे सकता हूँ। मुझे देने की क्या ज़रूरत है, ये एप्लीकेशन बहुत छोटा एप्लीकेशन है। आप अगर इस एप्लीकेशन को मतलब डाउनलोड तो करना ही है, आप अगर इस एप्लीकेशन को पर्सनल व्यू में चेक भी कर सकते हैं। ये एप्लीकेशन मैं कम से कम 3 महीना हो गया, मैं तो अपने 3 मंथ से इस एप्लीकेशन को यूज़ कर रहा हूँ और इस एप्लीकेशन से मुझे बहुत फ़ायदा हुआ है। तो गाइस, एंड तक वीडियो में बने रहें कि आपको इस एप्लीकेशन के बारे में पूरा मालूम हो जाए। तो सबसे पहले मैं आपको ये एप्लीकेशन दिख रहा होगा, मेरे एरो की में आपको दिखा दिया होगा। एप्लीकेशन कौन सा है? तो गाइस, ये एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आप डिस्क्रिप्शन में चले जाएं। डिस्क्रिप्शन में आपको एक वॉल्यूम बूस्टर ऐसा लिखा होगा, मतलब अच्छे से मैं वहाँ पे डिस्क्रिप्शन में दिया होगा, तो वहाँ पे आपको इस एप्लीकेशन की लिंक मिल जाएगी। डायरेक्ट आप क्लिक करके डाउनलोड कर लीजिए प्ले स्टोर से। सिवाय एप्लीकेशन को आप देख सकते हैं, यही एप्लीकेशन है, वॉल्यूम बूस्टर इसका नाम है।
और इस एप्लीकेशन को अगर आप प्ले स्टोर पे सर्च करेंगे तो आपको कई एप्लीकेशन आ जाते हैं। कुछ उसमें से मतलब पायरेटेड है और कुछ फ्रॉड है जिसमें ऐड है, और ऐड फ्री एप्लीकेशन आपको इसमें नहीं मिलेगा। और मतलब ये सब में से सबसे बेस्ट ऐप है आपके यूज़ के लिए। तो गाइस एंड तक वीडियो के साथ बने रहें, मैं आपको इस ऐप के बारे में पूरी डिटेल दूंगा, पूरा आपको मतलब लाइव बताऊंगा कैसे आपको क्या करना है। तो सबसे पहले मैं आपको जैसे पहले ही बताया था कि मैंने 3 मंथ से इस ऐप को यूज़ किया है, तो मैं इसकी ऐप इन्फो में जाता हूँ। मैं यहाँ से इसकी ऐप इन्फो में जाता हूँ। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं इसकी स्टोरेज में जाके इसका क्लियर डाटा और क्लियर कैच कर देता हूँ। तो इससे मैं सबसे पहले आपको इस ऐप को ओपन करके पूरा स्टेप बाय स्टेप इस ऐप का बताऊँगा कैसे आपको इसको हैंडल करना है। तो सबसे पहले आपको लिंक पे क्लिक कर लीजिएगा, और लिंक पे क्लिक करने के बाद आपको एप्लीकेशन को डाउनलोड कर दीजिएगा। मात्र 2 MB की एप्लीकेशन है जिससे आपकी वॉल्यूम बहुत अच्छा बूस्ट हो जाएगा। और उसके बाद इस ऐप पे क्लिक कर लीजिए, थोड़ा टाइम लगेगा इसको ऑन होने में। और ये देखिए वार्निंग देगा, इस वार्निंग का मतलब ये है आपके जो फ़ोन को जो ब्रांडिंग आपके फ़ोन को बनाती है तो वो कुछ जैसे कि कुछ एक मिनिमम अमाउंट को मैक्सिमम अमाउंट को फिक्स कर देती है कि इससे ज़्यादा आपको आपके फ़ोन की टेंडेंसी तो है, बट आप इससे ज़्यादा रेट पे मतलब आप अपने वॉल्यूम को नहीं प्ले कर सकते, क्योंकि उससे आपके फ़ोन की इफ़ेक्ट पड़ता है, फ़ोन को इफेक्ट पड़ता है, डायरेक्टली फ़ोन को इफेक्ट पड़ता है। लेकिन गाइस कुछ साल यूज़ करने के बाद फ़ोन का जो वॉल्यूम होता है, बहुत सी चीज़ होती है वो ख़राब होने लगता है। तो उसके लिए ये सबसे पहले आपको वार्निंग देगा, वार्निंग को आप ओके कर लीजिए। ओके करने के बाद आपको यहाँ बूस्ट का ऑप्शन दिख रहा होगा, तो बस उस बूस्ट के ऑप्शन को पूरा 60% केवल होता है, 60%, क्योंकि आपके जो 40% होता है 40% बूस्ट आपको इस मतलब पहले ही आपका जो ब्रांडिंग रहती है, आपका जो फ़ोन रहता है इनबिल्ट आपको 40% बूस्ट देता है। आप चाहे तो अगर जैसे कोई भी फ़ोन की अगर आप मैनुअल चेक करेंगे, मैनुअल में आप जाके वहाँ पे वॉल्यूम के सेटअप पे जाएंगे, वहाँ पे आपको 40% बूस्ट होकर दिखेगा। तो इस ऐप से आपका वो 40 के अलावा जो 60% बूस्ट है वो आपको मिल जाता है। उसके बाद आपको यहाँ पे स्टॉप सर्विस के बगल में एक सेटिंग्स का ऑप्शन होगा, उस पर क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे सेटिंग्स पे जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पे बूस्ट ऑन बूट लिखा है, उसके जस्ट नीचे शो वॉल्यूम कंट्रोल लिखा होगा, उसको भी आप फुल कर दीजिए। और उसके बाद फिर आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत ज़्यादा ऑप्शन है। मैक्सिमम अलाउड बूस्ट भी है आपका, जिस पे कि आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आप इसको 60% है। जैसे कि हमने बोला कि आपका फ़ोन पहले से इनबिल्ट आपको 40% देता है, तो आप उसको भी एक्सेस करने के लिए इसको 100% पर क्लिक कर दें कि आप वो 40% को भी एक्सेस कर पाएँ। तो अगर आपको यहाँ पे 100% पे पूरा कर देते हैं, 100% बूस्ट भी 100% वॉल्यूम भी, तो इससे आपका जो भी आप सॉन्ग वगैरह है या फिर आपका कोई भी वीडियो वगैरह है तो आप उसको एकदम अच्छे से सुन पाएंगे। थोड़ी आपकी जो फ्रीक्वेंसी रहेगी साउंड की वो एक्सटेंड हो जाएगी। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, और अगर आप इस चैनल पर न्यू हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और अगर गाइस कोई भी सजेशन है मेरे वीडियो से लेकर मेरी मतलब किसी भी चीज़ से लेकर और यूट्यूब से लेकर, तो गाइस मुझे नीचे कमेंट कर दीजिए। अगर आप किसी टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो उस टॉपिक का जो भी नाम है या फिर कोई भी चीज़ है तो आप उसको नीचे कमेंट कर दीजिए। तो गाइस मैं बस इतना कहना चाहता हूँ, थैंक्स फॉर वॉचिंग, जय हिंद गाइस।